जय हिंद दोस्तों, वेलकम टू नील डीजल सर्विस। आज हमारे पास आई है बोलेरो। इसके हमने इंजेक्टर चेंज किए हैं। इसमें कड़ाके की और मिसफायर की प्रॉब्लम थी। हमने इसके इंजेक्टर चेंज किए हैं। उसके बाद डीआरवी भी साफ़ करके लगा रहे हैं। डीआरवी खोला है, साफ़ करने के बाद डीआरवी लगाएंगे। इंजेक्टर हमने लगा दिए हैं। उसके बाद इसकी कोडिंग करेंगे। ये हमने इंजेक्टर लगाए हैं रिपेयर करके। अब हम इसमें डीआरवी लगाते हैं। डीआरवी सफाई के लिए दिया है, ज़रा सफाई करके फिर लगाते हैं। जल्दी जल्दी से डीआरवी फिट करते हैं। उसके बाद इसकी कोडिंग करेंगे। पहले इसकी एयर निकालेंगे, फिर कोडिंग करेंगे। डीआरवी भी इसका काफ़ी हिसाब से फिट करना पड़ता है। इंजेक्टर तो हमने खोले थे, चेंज किए हैं। हमने कहा चलो डीआरवी भी एक बार साफ़ कर देते हैं। फोटो का जल्दी से डीआरवी फिट करते हैं। उसके बाद गाड़ी में अंदर चलते हैं। ये है बोलेरो महिंद्रा वालों की। सबसे पहले हम इसकी एयर निकालेंगे। एयर निकालने के बाद कोडिंग करते हैं। पहले एयर निकालने स्कैनर, फिर अटैच करेंगे। जल्दी जल्दी से गाड़ी की एयर निकालते हैं। एयर निकालने के बाद इंजेक्टर कोडिंग करेंगे। एयर निकालते वक्त 2-3 बार स्विच ऑन ऑफ करता है कि मोटर प्रेशर दे, अपना डीजल जो है इंजेक्टर तक पहुंच जाए और एयर निकल जाए। उसके बाद हम इसे स्कैन करेंगे अपने जेनी Z5 स्कैनर से, जो कि जी स्कैन वालों का है। चलो एयर निकल गई है। अब हम गाड़ी स्कैन करते हैं अपने जेनी Z5 से। ये है हमारा जेनी Z5। डायग्नोस पे जाते हैं। डायग्नोस पे जाएंगे। महिंद्रा बोलेरो, ये है SLX पर जाएंगे। इसके बाद EMS ओके, कनेक्टिंग हो रही है। सबसे पहले DTC रेज करेंगे। स्टार्टिंग रिले ओपन लोड, ये मामूली से हैं, कोई दिक्कत नहीं है इनकी। इंजेक्टर कोडिंग करते हैं। दोबारा रेज करके देखते हैं, नहीं जा रहे हैं। चलो कोई नहीं, इंजेक्टर कोडिंग करते हैं। जल्दी जल्दी से इंजेक्टर कोडिंग करते हैं। उसके बाद गाड़ी को स्टार्ट करते हैं और ट्राई पर चलते हैं। देखते हैं कस्टमर क्या कहता है कि गाड़ी में जो प्रॉब्लम थी वो दूर हुई नहीं हुई। गाड़ी पहले चलाने पर कड़कड़ाका मिसफायर कर रही थी। हम ट्राई मारने जाएंगे तो देखते हैं। इंजेक्टर कोडिंग होगी। अब हम ट्राई के लिए जा रहे हैं। देखते हैं कस्टमर क्या कहता है। गाड़ी जो प्रॉब्लम थी वो सॉल्व हुई नहीं हुई।
में खींचो थोड़ी, डाल दो अपनी, नहीं है कड़ाका। ट्राई मारने आए हैं हम। कस्टमर का कहना है कि गाड़ी की जो प्रॉब्लम थी वो ठीक हो चुकी है। हमने इसके इंजेक्टर चेंज किए थे, उसके बाद इंजेक्टर कोडिंग की थी, अब गाड़ी फर्स्ट क्लास हो गई है। चलो धन्यवाद, मिलते हैं अगली वीडियो में। और आपको हमारी वीडियो बढ़िया लगी तो लाइक कमेंट ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद दोस्तों।